अस्सलाम वालेकुम, क्या हाल है? ये हम लोग कराची से लाहौर जा रहे थे और अभी अर्ली मॉर्निंग हमें बहुत ज़बरदस्त किस्म का झटका महसूस हुआ। आए आपको दिखाते हैं हमारे रेलवे के हाल। यहाँ पटरी है और इससे आगे पटरी नहीं है। एक दो बंदों को भी लगी है, लोग इंजर्ड हुए और अल्लाह ने बड़ा करम कर दिया हमारे साथ, वरना हम सोचते कि क्या होता। पूरी ट्रेन भरी हुई है। क्या है कि हम लोग कराची से लाहौर जा रहे थे और अभी अर्ली मॉर्निंग हमें बहुत ज़बरदस्त झटका महसूस हुआ। आए आपको दिखाते हैं हमारे रेलवे के हाल। यहाँ पटरी है और इससे आगे पटरी नहीं है। एक दो बंदों को भी लगी है, लोग इंजर्ड हुए और अल्लाह ने बड़ा करम कर दिया हमारे साथ, वरना हम सोचते कि क्या होता।